हुसैन, मुझे ये बता कि आलू बुखारा किसको कहते हैं? जिस आलू को बुखार हो उसको आलू बुखारा कहते हैं। डफर इंसान, कभी तो पढ़ा लिखा होने का सबूत दिया कर। आपको सबूत चाहिए, पूछो कुछ भी, अब मैं सही जवाब दूंगा। अच्छा चल बता मुझे कि मुर्गी को हम क्या देते हैं? दाना। बहुत अच्छे। मुझे ये बता कि बकरी को हम क्या देते हैं? पट्टे। और मोटी भैंस को हम क्या देते हैं? पबजी में कवर। स्पेनिश गेंडे, पहले खुद को देख। आपने सच बोलने का कहा, मैंने सच बोल लिया, लेकिन कसम से आप ही, मैंने आपका नाम नहीं लिया। तो उससे तो प्यार ही हूँ मैं। बहुत खूबसूरत हो आप।